बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद मुस्तफ़ा है। आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद। आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है होम्योपैथिक रेमेडी एंटीमोनियम टार्टरिकम। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो की आपको अपडेट्स मिलती रहें। तो चलें शुरू करते हैं। इस मेडिसिन की जो इस वीडियो में सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा, ये सबसे पहले इसकी सिम्टम्स होंगी, अलामात होंगी, मुख्तलिफ मरीज़ों में इसकी कैसी अलामात पाई जाती हैं। तो सबसे पहले ये ज़रूरी है क्योंकि सर्दियों का काफ़ी जो शदीद मौसम चल रहा है, इसकी वजह से जो सर्दियों की यानी मौसमियाती बीमारियां जो काफ़ी आम पाई जा रही हैं बच्चों में, और ख़ुसूसन जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर है, बूढ़े अफराद या एजड जिनको कहते हैं। तो सबसे पहले इनकी अलामात में ये पाया जाता है कि सीने पर बलगम का इज्तिमा हो जाता है, और जो बलगम वगैरह या रेशे का जो अखराज है, ये स्प्यूटम का अखराज जो बासानी नहीं होता, ये चाहे बूढ़े हों या बच्चे हों या कोई मिडल एज पर्सन अगर हो जिसका इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो, तो इनको जो है वो सीने पे चेस्ट पे जो है वो बलगम का इज्तिमा हो जाता है, रेशे वगैरह का मसला होता है, जिसकी वजह से इनको सांस लेने में दुश्वारी वगैरह महसूस होती है। तो ये मेडिसिन इस अलामत में भी काफ़ी जो है वो मुफीद रिज़ल्ट देती है। इसके अलावा इसकी जो दूसरी सिम्टम मैं आपको बताऊँगा, वॉमिटिंग के लिए ये मेडिसिन जो है बेहतर नताइज रखती है। ख़ुसूसन जो वॉमिटिंग खाने के बाद मरीज़ को वॉमिटिंग शदीद हो, तो बार बार हो, और वॉमिटिंग इतनी उसको शदीद हो चुकी हो जिसकी वजह से मरीज़ जो है वो गनूदगी की हालत में अगर चला गया हो, तो वो अगर लागर वगैरह हो गया हो, डल हो गया हो, तो ये मेडिसिन जो है वो काफ़ी अच्छा नताइज देती है। इसके अलावा जो जल्द के लिए भी इसका जो काफ़ी बेहतर नतीजा मिलता है। ख़ुसूसी तौर पे अगर जल्द के ऊपर चीचक की तरह के मटर दाने के बराबर अगर निशान पड़ गए हों, लाल हल्के जो दाने हैं चीचक के, वो चेहरे पर जो है वो चीचक के दानों के बाद नीले निशान भी अगर रह गए हों, तो ये मेडिसिन जो है इस अलामत जो ऐसी सिम्टम्स आपको नज़र आएँ, तो ये मेडिसिन जो है बेहतर नताइज देती है। इसकी नेक्स्ट जो सिम्टम है, अलामत है, वो है डायरिया। डायरिया के लिए ये मेडिसिन ये काफ़ी बेहतर नताइज देती है। ख़ुसूसी तौर पे अगर सर्दियों में डायरिया किसी आपको आपके घर में या आपको अगर अलामत सिम्टम नज़र आए जिसकी वजह से आपको जब पखाना जो है वो इसहाल के साथ आता हो, के साथ साथ जो पेशेंट है उसको अगर कोई चीज़ खाए तो उसको जो है वो वोमिटिंग जैसी उसकी सूरत हाल हो जाए, तो ये मेडिसिन जो है वो बेहतर नताइज देती है। इसके अलावा जो पहले मैंने डिस्कस किया कि अगर सीने के अमराज अगर हो चुके हों, सीने पे बलगम वगैरह की ज़्यादती हो, चेस्ट में पेशेंट को अगर खांसी करे तो उसकी चेस्ट से जो है वो कड़कड़ाहट की आवाज़ आ रही हो, जिसके साथ साथ जो आप जो मरीज़ की जो है वो बलगम की आवाज़ बासानी सुन सकते हैं कि इसकी चेस्ट पे जो है बलगम काफ़ी रुक चुकी है। तो ये मेडिसिन जो है बेहतर नताइज देती है, और जो स्प्यूटम या बलगम वगैरह है वो पेशेंट को जो है वो निगलने में या बाहर उसको स्पिट करने में, थूकने में अगर बलगम उसको दुश्वारी महसूस हो रही हो, तो ये मेडिसिन काफ़ी बेहतर नताइज देती है। इसके अलावा जो एजड पर्सनस हैं उनकी अगर आवाज़ वगैरह, गले में अगर रेशा वगैरह उनके अटका हुआ हो, तो जिसकी वजह से उनको सुबह ख़ुसूसी तौर पे या रात के जो पिछले पैर अगर उनके जो गले में रेशे वगैरह रुकने की वजह से जो उनकी आवाज़ बैठी हुई महसूस हो, यानी प्रॉपर तौर पे वो बोल नहीं सकते हों, तो ये मेडिसिन जो है वो बेहतर नताइज देती है। यानी कि बूढ़े अफराद की जो नज़लावी जो सिम्टम्स हैं, रेशे वगैरह की जो सिम्टम्स हैं, तो ये नज़र आए तो ये मेडिसिन बेहतर जो है वो नताइज देती है। इसके साथ साथ जो बलगम के साथ साथ पेशेंट को जो है वो ऑर्डर या उसकी बैड ऑर्डर, स्मेल वगैरह, यानी कि बदबूदार उसकी चेस्ट पे रेशा बलगम जमा हो जाती है, अगर निकालें तो उसको काफ़ी बदबूदार स्मेल आती है। तो बेचैनी भी इसके साथ होती है, सीने में खड़खड़ाहट, जैसे कि आपको पहले बताया है कि इसका एहसास होता है। सीने की तंगी या बच्चों में अगर सीने
की जो बीमारियां हैं, चेस्ट प्रॉब्लम्स जो आजकल काफ़ी आम चल रही हैं, जहाँ विंटर सीज़न चल रहा है वहाँ बच्चों का, क्योंकि इम्यून सिस्टम इनका इतना स्ट्रेंथ नहीं होता, इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता, जिसकी वजह से वो थोड़ी सी सर्दी वगैरह या मौसम की तब्दीली की वजह से उनको जो है वो चेस्ट प्रॉब्लम होती हैं, बलगमी, खांसी वगैरह, नज़ला, या इवन अगर बच्चों को नमूनिया वगैरह किसी सूरत हाल हो चुकी हो तो ये मेडिसिन बेहतर नतीजे देती है। ये मैंने आपको अलामात, अब सिम्टम्स डिस्कस किए हैं। अब मैं आपको डिस्कस कर देता हूँ कि आपने इस मेडिसिन को लेना कैसे है। आपने अगर यंग एज में या एजड पर्सनस हैं जिनको कफ वगैरह की, सीने पे बलगम वगैरह की, ठंड की वजह से ये जो अलामात पैदा हुई हैं, तो आप 200 पोटेंसी में होम्योपैथिक स्टोर से ये मेडिसिन एंटीमोनियम टार्टेरिकम जो है वो 200 पोटेंसी में लें। तो आप उस मेडिसिन को जो है वो डेली एक डोज, पर्सन जो पेशेंट है ना उसको आप डेली एक डोज दें, यानी कि 200 पोटेंसी की डेली आपने एक डोज 10 कतरे आधे का पानी में मिक्स करके दिन में एक बार ही पिलाने। अगर आप इसकी छोटी डोज 30 पोटेंसी में लेना चाहेंगे तो आप वो भी ले सकते हैं, यानी कि आप 30 पोटेंसी में फिर आप मेडिसिन को 3 बार दिन में लेंगे, 10 कतरे सुबह, दोपहर, शाम, आधे का पानी में मिक्स करके पिलाएंगे। और जो बच्चों को आपने डोज देनी है वो आपने 3x टैबलेट फॉर्म में लेनी है। एक एक टैबलेट आप उनको सुबह, दोपहर, शाम जो आपको कंटिन्यूसली देंगे तो नताइज जो है वो आपको दिन ब दिन बेहतर मिलते जाएंगे। तो इनकी जो ऊंची डोज की जो पोटेंसी है, खुसूसी जो एजड पर्सनस हैं या यंग हैं, वो बेहतर रिकमेंड यही है कि आप 200 पोटेंसी में लें। तो आप देखेंगे कि उनकी जो प्रॉब्लम है वो आपको 2-4 दिन के अंदर जो है वो काफ़ी हद तक बेहतर हो चुकी होगी। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो से मुतल्लिक़ आप अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिए। नीचे कमेंट सेक्शन में वीडियो से मुतल्लिक़ कमेंट करके आप बता सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर और लाइक करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया, नए हैं, तो आपको काइंडली सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ की आपको अपडेट्स या नोटिफिकेशन जो है आपको मिलते रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।